आज बहुत सारे डीएम्स आते हैं और सबका एक ही सवाल होता है कि क्लाइंट कैसे लाएं, और मैं यहाँ पे सबको फ्री गाइड भी दे रहा हूँ कि क्लाइंट कैसे लाते हैं। और इसमें से कुछ क्लाइंट्स की वीडियो आते हैं। हेलो, मैं हूँ एक वीडियो एडिटर और मैं अगले 2 मंथ के अंदर वीडियो एडिटिंग से पीसी बिल्ड करने का चैलेंज लिया हूँ। और आज है मेरा डे 8, जिसमें से एक क्लाइंट को अपनी जिम वीडियो एडिट करवानी थी, और दूसरे क्लाइंट को अपनी एड रील एडिट करवानी थी, और तीसरे क्लाइंट को अपनी इंस्टाग्राम मैनेजमेंट चाहिए था। और इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग हुई है 900 रुपए। अगर आपको भी जानना है कि क्लाइंट्स कैसे लाते हैं तो आप मुझे फॉलो करके नीचे कमेंट कर देना क्लाइंट्स, और मैं तुम्हारे डीएम में कुछ गाइड्स भेज दूंगा। और आप फॉलो करके ही कमेंट करना, वरना ऑटोमेशन वर्क नहीं करता।